हम मौजूद हैं ग्रिड पे। यहाँ बस बार की शेड ऑन है और आज जो हमें प्रोजेक्ट मिला है ये केबलें थी, ये ट्रांच नहीं बननी है और ये केबलें हमने ट्रांच से बाहर निकाली हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से ये सारी ट्रांच टूटी हुई है। ये हम इससे सब्ट्रैक्ट करेंगे। ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर है ये 200 kV फ्यूज लिंक है और ये HT साइड यहाँ से ये कन्वर्ट होकर 440 में तब्दील हो जाता है 3 फेज़।